हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ डिजिप्लेक्स सिरप के बारे में, जिसका यूज किया जाता है भूख की समस्या में। अगर आपको भूख नहीं लगती है या आपको बदहजमी रहती है, जैसे कि डकारे आना, पेट में भारीपन, पेट फूलना या गैस या भूख न लगना, तो आप डिजिप्लेक्स सिरप का यूज कर सकते हैं। इसकी डोज जो होती है वो होती है 10 ml सुबह, 10 ml दोपहर और 10 ml आप सांझ को ले सकते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल डॉक्टर सोनू मेडिकल दोस्त को सब्सक्राइब जरूर करें।